अब ऑब्वियसली ऐसी एक सिचुएशन आ गई इस कंट्री के अंदर कि वी ऑल हैव टू कम आउट इन एवरी पॉसिबल वे एंड सपोर्ट द पीपल, आवर कंट्रीमैन। जो फ्लड्स हुए हैं वो बहुत ही डेविस्टेटिंग है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रक्शन हुआ है, बहुत ज़्यादा लॉस ऑफ लाइफ्स एंड प्रॉपर्टी एंड एवरीथिंग। लोग की ज़िंदगी बिखर गई है, तो उनको वापस से ट्रैक पे लाने में बहुत समय लगेगा, बहुत एफर्ट लगेगा, और हम सब थोड़ा थोड़ा कंट्रीब्यूट करें तो अच्छा रहेगा। तो दैट्स व्हाट एंड आई लाइक द फैक्ट दैट सब बहुत सारे लोग इनिशिएटिव ले रहे हैं। उनमें से ये भी हैं, सिद्धार्थ है, सुवेद है, प्रतीक है। इन्होंने जो इनिशिएटिव लिया, ये आई congratulations and thank you, and they will try and we will all try our best whatever we can do to contribute, to help and see that Kerala bounces back like before. Thank you so much. Thank you so much. I am in discussion with him. I don't want to talk about it. I'll be doing my stuff. Yeah. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Sir, left corner. Thank you for coming. Come. Left corner से start. Thank you. Come stand next to me. Come Pratik. Where's Siddharth, na? Siddharth. Aya.